पहले देखते हैं। ये हो गया हमारा की ऑन हो गया। इसमें सब डिस्प्ले में उसका सिंबल नोटिफिकेशन जितना सब आएगा। उसके बाद पहले देखते हैं नीचे दिया हुआ ये क्लच, ये सर्विस ब्रेक, ये एक्सीलेटर और ये ऊपर दिया हुआ है स्टीयरिंग एडजस्टमेंट। इसको दबा के स्टीयरिंग आगे पीछे कर सकते हैं। ये पार्किंग ब्रेक, इसको खींच के छोड़ा सकता है। और ये ऑफ हो गया, ऑन हो गया। ये वाल्व लॉक, इसको जब इसको खींचना है, उसको दबाना है तो ये ऑफ होगा और आगे आएगा तो ऑन होगा। ये इंजन कंट्रोलर, डिफेंसर, कीपिंग लाइट का, एक पीछे वाला हॉर्न का। और नीचे एसी बटन है, ये एसी फैन का। और ये कूलिंग और हीटिंग, यहाँ पे कूलिंग होता है, यहाँ का हीटिंग होगा। और ये पोजीशन जैसे हमारा सीट पे आ सकता है, के आगे शीशा पे आ सकता है। और इसमें ये दिया हुआ है वो एसी को बाहर छोड़ता है और ये इधर अंदर आएगा तो एसी को अंदर ही कूलिंग करता है। अब मीटर बोर्ड के बारे में जानना है। ये हो गया आरपीएम, ये टर्बो, इंजन टर्बो का, ये इंजन ऑयल प्रेशर, ये इंजन कूलांट का, कूलांट टेम्परेचर। इधर ये स्पीडोमीटर, स्पीड के अनुसार हो जाता है। ये डीजल का, ये प्रेशर, दोनों प्रेशर का। ये जब बराबर में सीधे में 90 डिग्री में आ जाता है तो आपका प्रेशर हो गया बोल के सोचना। ये हो गया डिसिप्लिन, इसका डिसिप्लिन। ये देखिए इसका गियर लीवर है, 1 नंबर, 2 नंबर, ये 3 नंबर और उसका आगे इसमें 4 नंबर दिया हुआ है। बताता हूँ, ये रिवर्स है, एसी गियर है। और इसमें दिया हुआ है स्पीडर, ये ऑफ में है, ऑन हो गया, अब ऑफ हो गया। और आगे में जो दिया है इसको रेंजर बोलते हैं। ये क्लच करके 1 नंबर दबाओ और उसका 1 का हाई चाहिए तो स्पीडर ऑन करके क्लच कर दीजिए, 1 का हाई लग जाएगा। और उसको ऑफ करके फिर 2 नंबर खींचो, सीधा 2 नंबर लगेगा। उसके बाद 2 का हाई आएगा चाहिए तो फिर स्पीडर ऑन करके क्लच करिए, वो 2 का हाई आएगा। इस तरह इधर 3 नंबर, और जब 4 नंबर चाहिए तो आगे वाला रेंजर को रेंजर उठाना है और सीधे 1 नंबर पे दबा दीजिए, लग जाएगा 4 नंबर। और पीछे लाएगा तो 5, इधर 6। ये हो गया गियर का सिस्टम है। और आप आपको ये पीटीओ है, क्लच करके ये बटन उठाना है, ये करना है। और चलते हैं इसके, ये हो गया इसका जितना सब जानकारी चाहिए तो इसमें सब आ सकता है। कोई मैसेज और नोटिफिकेशन सब कुछ मिल सकता है डिस्प्ले का। ये बैक बटन है,
जो कुछ करके बैक कर सकते हैं इसमें। ये ओके बटन है, देखिए इसको ओके करेंगे तो डिस्प्ले में मेनू आ जाता है। और इसमें ये हॉर्न है, 2 ठो हॉर्न, और भी एक प्रेशर हॉर्न होता है, वो बीच में दबाएंगे तो प्रेशर हॉर्न बजता है। और ये लाइट का मीटर बोर्ड का, और ये आगे वाला लाइट का, और इसमें लाइट प्लस देता है जो हमको लाइट को और भी HD कर देता है और ज़्यादा ये करता है। और ये डिस्प्ले का ये है, इसमें डिस्प्ले का ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं। और ये लाइट का है, जितना हाई और लो चाहिए तो वो कर सकते हैं। और नीचे दिया है एक केबिन लाइट का है, ये ऑफ में है। ये फिलहाल इतना ही बोल सकता हूँ। और ये जो दिया हुआ है ओके बटन है, तो और वाइपर का भी काम करता है। ये 1 नंबर वाइपर, 2 ठो वाइपर ये दिया हुआ है। और ऊपर उठाएंगे तो वाटर का। और इसमें ये हैंड एक्सीलेटर जैसा काम करता है। इसको स्टार्ट करके ये हेड का काम, लाइट हेड का ही काम करता है। और एक्सीलेटर इसमें करके प्लस को दबाना है तो एक्सीलेटर बढ़ सकता है। उसको आप कर देंगे क्या, वो ब्रेक पेडल लेने के बाद दबा दीजिए, फिर वो अपने आप ही हो जाएगा। और ये इंडिकेटर, ये भी इधर होंगे इंडिकेटर, लेफ्ट का और राइट का। ओके दोस्तों, ये आपको बताना जा रहा हूँ। ये जो दिया हुआ है इसमें देखिए, ये हो गया बैक बटन, कुछ भी बैक कर सकते हैं इसको। और ये हो गया ओके बटन, जो हमारा मेनू ला सकते हैं, कुछ भी जानकारी चाहिए तो। ओके, देखिए ये भी डिस्प्ले में बता रहा है, कुछ भी चाहिए तो ये चाहिए हमको। पहले तो ये करना चाहिए कि इसका डाटा हावर्स निकालना है, तो डाटा लॉग में जाइए और ओके करिए, और टोटल डाटा में आइए, आ गया इसका। और इसके बैक करने के टाइम में ये एक साइड में एक बटन दिया हुआ है, देखिए बता रहा हूँ। ये ओके। और ये इसमें साइड में जो दिया हुआ है, इसको आगे तो एक एक मारते जाएंगे तो एक एक हमारा जो ऑप्शन है उसको एक एक पढ़ के हम काम कर सकते हैं। ओके दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, स्टार्ट हुआ। क्लच, हो गया पार्किंग, और ये वाल्व